ఈ ఒక ఆదిలాబాద్ జిల్లా మీదగా నిర్మల్ జిల్లాకు చేరుకున్నాడు అయితే దీని యొక్క పాదయాత్ర యొక్క ముఖ్య ఉద్దేశం ఏంటి మరి ఆయన ఎందుకు ఈ పాదయాత్ర చేస్తున్నాడు అనేది ఆయన మాటల్లో తెలుసుకునే ప్రయత్నం చేద్దాం బాయ్ आपका नाम क्या है आप कौन से गांव के रहने वाले हैं आप किधर से कहां तक पाद यात्रा जा रहे हैं जी मेरा नाम अहमद है मैं अलीगढ़ उत्तर प्रदेश से निकला हूं और हैदराबाद के लिए मैं मतलब पद यात्रा कर रहा हूं ये आपका पद यात्रा कहीं के लिए कर रहे हैं इसका मकसद क्या है इसका मकसद यह है कि मैं असद साहब से मुलाकात करने के लिए जा रहा हूँ मेरी दिली मोहब्बत है मतलब असद साहब से मिलने के लिए इसलिए मतलब बारह सितम्बर को निकला था और अलहमदल अभी मैं पहुंचा आदिल आबाद से निर्मल डिस्ट्रिक्ट के अंदर मैं अभी खड़ा हूँ यहाँ से हैदराबाद के लिए निकल रहा हूँ मैं असद साहब से मुलाकात करने के लिए निकल रहा हूँ मेरा असद साहब से मुलाकात करने का रीजन है की मैं उनसे दिली मोहब्बत करता हूँ और बाकी मतलब असद साहब कोई भी बात बोलते है वो संविधान के दायरे में बात बोलते हैं कोई भी कौन कोई भी जाति कोई भी हो असद साहब सब सबसे पहले आवाज उठाते हैं इसलिए मेरे असद साहब से मिलने की वही दिली ख्वाहिश है और असद साहब से मैं वही मिलने के लिए जा रहा हूँ क्या असद साहब से आपका बीच में क्या रिश्ता है क्या आप इनको आ, किस तरह से इनकी मोहब्बत है आपसे और आगे आप क्या चाहने वाले हैं जी बस खाली मेरा आसद साहब से रिश्ता तो है मतलब कि मेरी दिली मोहब्बत है क्योंकि वो हर कौम हर जात हर बिरादरी के साथ खड़े रहते हैं कोई भी कौम हो कोई भी जात हो कोई भी बिरादरी हो वो हर के हक में बात करते हैं और हद से हद से बात करते हैं और इसीलिए मेरी दिली मोहब्बत है उनसे मैं इसीलिए मिलने जा रहा हूँ क्या अभी आप हैदराबाद जाने के बाद असद साहब आपको मिलेंगे

మరి యొక్క పాదయాత్రను కొనసాగిస్తూ ఇలా వెళ్ళడం జరుగుతుందని అయితే ఆయన తెలియజేస్తున్నాడు మరి దీనిపై మరి ఆ హైదరాబాద్ వెళ్ళిన తర్వాత ఓవైసి ఆయనను కలుస్తారా మరి ఆయన పట్ల ఆయన ఏ విధంగా వివరిస్తారనేది చూడాల్సి ఉంది నిర్మల్ జిల్లా నుండి శైలేందర్ ఏబిపి దేశం కొట్టే కారం రంగు రుచి ఆ కారం పొడి